لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صل على محمد وعلى آله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود مولى ومولى الثقلين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين النبي الممجد الرسول المسدد المصطفى الأمجد سمي في السماء أحمد وفي الأرض أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صلوات بجي محمد وآل محمد. حضرات گرامی قدر، نماز گزاران عزیز، یہ ہمارے لیے بہت خوشی اور سعادت کا مقام ہے کہ اس بار ماہ مبارک رمضان میں آپ حضرات کے درمیان ہوں، اور یہ حضور کا امر تھا جس کی بنا پر، امتثال امر کی بنا پر چند منٹ آپ کے سامنے حاضر ہو گیا ہوں. سرنامہ کلام سے آپ حضرات موضوع گفتگو کو سمجھ گئے ہوں گے. ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ اے صاحبان ایمان، تمہارے اوپر روزے لکھ دیے گئے جس طریقے سے تم سے پہلے والوں پر لکھے گئے تھے. کیوں؟ تاکہ تم متقی بن جاؤ، پرہیزگار بن جاؤ. الحمدللہ پہلی ماہ مبارک رمضان سے آپ حضرات فضائل ماہ مبارک سنتے آ رہے ہیں اور انشاءاللہ سنتے رہیں گے. مولا متقیان حضرت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام اس مہینے کی فضیلت کے سلسلے میں فرماتے ہیں کہ اے لوگو، ماہ مبارک رمضان کا سورج روزے داروں کے لیے رحمت بن کر چمکتا ہے اور چاند رحمت بن کر طلوع ہوتا ہے. اس مہینے کے ہر ایک دن رات کو اللہ آسمان سے اس امت پر نیکیوں کے موتی برساتا ہے. جو بھی اس میں سے ایک موتی بھی پا جائے وہ اللہ کی نگاہ میں محترم ہے، اور جو بھی خدا کی نظر میں محترم ہوگا اللہ اس کا ٹھکانہ جنت کو قرار دے گا. اس کے بعد مولا متقیان نے فرمایا کہ اللہ کے بندو، یہ مہینہ دوسرے مہینوں کی طرح نہیں ہے. اس کے دن بہترین دن ہیں، اس کی راتیں بہترین راتیں ہیں، اس کی گھڑیاں بہترین گھڑیاں ہیں. اس مہینے میں شیطان کو باندھ کر رکھا جاتا ہے. اس مہینے میں اللہ رزق اور عمر میں اضافہ کرتا ہے،
اور اپنے گھر کے مہمانوں میں شمار کرتا ہے۔ عزیزان محترم، ماہ مبارک رمضان یہ واحد مہینہ ہے کہ جس کا تذکرہ پروردگار عالم نے قرآن مجید میں کیا ہے۔ مہینے 12 ہیں، لیکن اگر کسی مہینے کا نام قرآن مجید میں آیا ہے تو یہی صرف اور صرف ماہ مبارک رمضان ہے۔ ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا، اللہ کے نزدیک مہینے 12 ہیں، لیکن اگر کہا گیا ہے کوئی ایک نام آیا ہے تو ماہ مبارک رمضان، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہ ماہ مبارک رمضان ہے جس میں قرآن کریم کو نازل کیا گیا۔ اسی لیے رسول اسلام اپنے خطبہ شعبانیہ فرماتے ہیں کہ ہو الشہر دعیتم فیہ اللہ الی ضیافت اللہ، یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں تمہیں اللہ کی ضیافت میں بلایا گیا ہے، یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں جو اللہ کا مہینہ ہے جس کا پہلا عشرہ رحمت ہے، جس کا دوسرا عشرہ رحمت اور مغفرت، اور اس کا آخری عشرہ جہنم اور آتش جہنم سے آزادی ہے۔ اور اس مہینے کی دوسری خصوصیت یہ ہے کہ یہ واحد مہینہ ہے کہ جس کے روایات میں 50 سے زیادہ نام بیان کیے گئے ہیں، کوئی مہینہ ایسا نہیں جس کے اتنے زیادہ نام ہو جتنا ماہ مبارک رمضان کا۔ اللہ کا مہینہ اسے کہا گیا، مغفرت کا مہینہ اسے کہا گیا، روزے کا مہینہ اسے کہا گیا، رجا اور امید کا مہینہ اسے کہا گیا، ثواب کا مہینہ اسے کہا گیا، آزادی کا مہینہ اسے کہا گیا، مغفرت کا مہینہ اسی مہینے کو کہا گیا، کامیابی کا مہینہ اسی مہینے کو کہا گیا، فضیلت کا مہینہ اسی مہینے کو کہا گیا، پاکیزگی کا مہینہ اسی مہینے کو کہا گیا، آزادی کا مہینہ اسی کو، برکت کا مہینہ، صبر کا مہینہ، قیام کا مہینہ، عبادت کا مہینہ، اللہ کو یاد کرنے کا مہینہ۔ اور اس مہینے کی میں نے عرض کیا کہ یہ مہینہ، اور ایک خصوصیت اس کی یہ بھی ہے کہ یہ مہینہ دسترخوان الہی کو کھلنے کا اور وسیع کرنے کا مہینہ ہے۔ ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے، جب تک غذا دسترخوان پر رہتی ہے وہ دسترخوان رہتا ہے، جیسے غذا ختم ہوئی، کھانا ختم ہوا، پیٹ میں چلا گیا، غذا ختم ہو گئی، دسترخوان بھی ختم ہو گئے۔ لیکن یہ اللہ کا مہینہ ہے جہاں دسترخوان الہی کی رحمت ہمیشہ برستی رہتی ہے، چاہے دسترخوان سمٹ جائے لیکن یہ وہ مہینہ ہے۔ کیوں کہا گیا اس مہینے کو دسترخوان الہی والا مہینہ؟ کیونکہ اس مہینے میں کرامت، مہربانی، عزت، برکت، مغفرت، رحمت اللہ نے اپنے بندوں کے لیے ہمیشہ کے لیے بچھائی ہوئی ہے۔ ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، جو کچھ انسانوں کے پاس ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، لیکن اللہ کے پاس جو چیز ہے وہ کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے۔ اور یہ وہ مہینہ ہے کہ جہاں پر انسان اپنے ارادے کو مستحکم اور مضبوط بنا سکتا ہے۔ یہ مہینہ آیا ہے انسان کے ارادے کو مستحکم اور قوی کرنے کے لیے۔ لہذا ماہ مبارک رمضان ایک فرصت کا زمانہ ہے، انسان کو اپنے ارادے کو پختہ اور مستحکم بنانے کا زمانہ ہے۔ آج بھی بہت سے معاشرے میں، ہمارے سماج میں، سوسائٹی میں ایسے افراد مل جاتے ہیں جو آتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ مولانا ہم کیا کریں، یہ عادت لگ گئی ہے، چھوٹ نہیں رہی ہے، کنٹرول نہیں ہو پاتا ہے نفس پر، ہم بہت بد اخلاق ہو گئے، کیا کریں، وقت پر مثلا نماز نہیں پڑھی جاتی، کاہلی آتی ہے، سستی محسوس ہوتی ہے، یعنی اپنے ارادے کی کمزوری کا اظہار کرتے ہیں۔ لیکن یہی ماہ مبارک رمضان ہے کہ انسان اپنے ارادے کو مضبوط اور مستحکم بنا سکتا ہے۔ اگر ہم ماہ مبارک رمضان میں اپنے آپ کو گناہوں سے بچا سکتے ہیں، اگر ہم اس اللہ کے کہے ہوئے پر شربت سامنے رکھا ہوا لیکن ہاتھ نہیں لگاتے، محرمات کے اسباب فراہم ہیں لیکن ہم حرام الہی کو چھوڑ رہے ہیں، اگر ہم نے اس ایک مہینے میں تمرین کر لی تو انشاءاللہ باقی 11 مہینے بھی اس ارادے کی بنیاد پر ہماری تمرین آگے بھی چل کر کام دے گی اور ہم اپنے ارادے میں کامیاب ہو سکتے ہیں، بشرطے کہ ہمارا ارادہ قوی ہو۔ جس اللہ کے کہنے پر اس مہینے میں ہم نے برائی کو چھوڑ دیا ہے، اسی اللہ کے کہے پر باقی 11 مہینے بھی ہم محرمات الہی سے پرہیز کر سکتے ہیں۔
क्यों? इसलिए कि हमने इस एक महीने में अपनी तमरीन कर डाली और हम अपनी इस आदत को बेहतरीन तरीके से बाकी महीने में भी जारी कर सकते हैं। नबी अकरम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रास्ते से गुजर रहे हैं, इतने में अपने सहाबियों से फरमाया कि देखो एक ऐसा इंसान आ रहा है अभी थोड़ी देर में हमारे पास कि जिसके ऊपर शैतान 3 दिन से मुसल्लत नहीं हुआ है। बड़ी अहम बात है, 3 दिन से उसके ऊपर शैतान ने गलबा नहीं किया है, हमारा क्या हाल है? 1 घंटा अगर तन्हाई मिल जाए, बल्कि 1 घंटा तो बहुत होता है, 2 मिनट 4 मिनट, जबकि ये महीना कौन सा महीना जिसमें शैतान को कैद कर दिया गया, लेकिन फिर भी इंसान के अंदर का जो शैतान है नफ्स इंसान को बहकाए रहता है। रसूल इस्लाम ने फरमाया कि अभी एक ऐसा इंसान हमारे पास आ रहा है कि जिसके ऊपर शैतान ने 3 दिन से कोई गलबा और कोई तसल्लुत नहीं किया है। लोगों ने कहा या रसूलल्लाह कौन है ऐसा शख्स? कहा सब्र करो, अभी वो बात आ जाएगी। अभी थोड़ी देर भी न गुजरी थी कि लोगों ने क्या देखा कि एक ऊंट पर सवार एक बहुत ही कमजोर नहीं आदमी लागर आंखें अंदर धसी हुई आने के बाद कहता है मन रसूल अल्लाह, तुम में से कौन पैगंबर है? लोगों ने कहा कि यही रसूल इस्लाम है। उस आने वाले ने आने के बाद कहा कि या रसूल अल्लाह 3 दिन हो गया है कि मैंने इरादा कर लिया है कि अब मैं इस्लाम को कबूल करूंगा और अपनी शिर्क बुत परस्ती से बाज आ जाऊंगा। 3 दिन से ये मेरा इरादा है। मैंने अर्ज किया ये महीना अपने इरादे को कवि करने का महीना है। लिहाजा आने के बाद उस आने वाले ने कहा कि या रसूलल्लाह मैं चाहता हूं कि आप कल मैं शहादतें जबान पर जारी करवाइए ताकि मैं मुसलमान हो जाऊं और मैं दीन इस्लाम कबूल कर लूं, लिहाजा मैं इस बुनियाद पर उतनी दूर से मदीने आया हूं और आपको इस बयाबान में पा रहा हूं। रसूल इस्लाम ने कहा कल मैं शहादतें जबान पर जारी करो। उसने कलमा कहा। उसके बाद आने वाले ने कहा कि अब क्या करना है, इसके बाद की जिम्मेदारी क्या है? रसूल इस्लाम ने फरमाया कि जाओ जाकर नमाज पढ़ो, अगर माह मुबारक रमजान आ जाए तो रोजा रखो, अगर तुम्हारे अंदर इस्तेआत पैदा हो जाए तो जाकर हज करो, अगर तुम्हारे पास इतना माल है शरायत खुम्स की है तो खुम्स दो। रसूल इस्लाम ने कहा सारे इबादत अंजाम देते रहो। उस आने वाले ने कहा बस यही काफी है? रसूल इस्लाम ने कहा हाँ। उसके बाद खुदा हाफिज करके ये शख्स चला गया। लेकिन थोड़ी देर भी न गुजरी थी कि एक मरतबा रसूल इस्लाम ने यहीं पर जहां खड़े थे लोगों के दरमियान फरमाए इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। लोगों का या रसूल क्या हो गया? कहा कि जो शख्स अभी आया था, अभी हमारे हाथों पर इस्लाम लाया था, वो शख्स दुनिया से चला गया। कहा कैसे? कहा कि जो शख्स ऊंट के ऊपर सवार था उसका ऊंट गड्ढे में गिरा, वो ऊंट की पुश्त से जमीन पर आया, जिसके नतीजे में वो इस दुनिया से चला गया। और वो शख्स अभी चूंकि ताज़ा मुसलमान हुआ था, अपने इरादे को उसने मुस्तहकम बना लिया था इस्लाम के लिए, लिहाजा वो शख्स जन्नती शख्स है, वो शख्स बहिश्ती शख्स है। रसूल इस्लाम ने कहा, लोगों ने रसूल इस्लाम से कहा कि आखिर वो कैसे, कि उसने तो कोई अमल भी अंजाम नहीं दिया, ना नमाज ना रोज़ा ना हज ना ज़कात, आखिर कैसे? रसूल इस्लाम ने फरमाया कि चूंकि उसने इरादा कर लिया था कि अब मैं मुसलमान हो जाऊं, जिसकी बिना पर उसने कलमे शहादतें जबान पर जारी किया, इस इरादे की बुनियाद पर अल्लाह ने उसको बहिश्ती करार दिया। एक सलवात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। उसके बाद खुद रसूल इस्लाम उसका मर्तबा देखिए अज़ीज़ान मोहतरम, रसूल इस्लाम ने लोगों से कहा चलिए उसको चलते हैं, जिस मकाम पर वो दुनिया से गया है वहां जाने के बाद खुद रसूल इस्लाम ने अपने हाथों से गुस्ल दिया, कफन दिया, ये कम मकाम है। उसके बाद खैमे को लगाया, कहा कि तुम लोग यहीं ठहरो। लोगों ने देखा कि रसूल इस्लाम ने अपने हाथों से कफन गुस्ल। उसके बाद लोगों ने बयान किया कि जब रसूल इस्लाम आए वापस गुस्ल कफन के बाद तो क्या देखा गया कि रसूल इस्लाम की पेशानी से पसीने टपक रहे थे। लोगों ने ताज्जुब से पूछा या रसूलल्लाह आखिर क्या वजह है? तो रसूल इस्लाम ने फरमाया कि जो मैंने मंजर देखा वो तुमने नहीं देखा। इस शख्स की तशी जनाजा में इसको दफन करने के लिए, इसको गुस्ल कफन में साथ देने के लिए बहुत से फरिश्ते आसमान से जमीन पर आए थे।
जो उसको सलाम और दुरूद कर करके इस दुनिया से खुदा हाफिज कर रहे थे। यानी अगर इंसान अपने इरादे को मजबूत बना ले, अगर इंसान अपने इरादे को मुस्तहकम बना ले, तो इंसान शख बहिश्ती भी हो सकता है, जन्नती भी हो सकता है। ये माह मुबारक रमज़ान। दूसरी खसूसियत, खुदावंद आलम से सुलह करने का ज़माना है। अगर हमने अभी तक गुनाह किए, अगर हम मुहर्रमात इलाही में पड़े रहे, तो ये महीना इसीलिए है कि इंसान तौबा कर सके, अल्लाह की बारगाह में मगफिरत कर सके। क्यों? इसीलिए कहा गया, अगर कोई इंसान इस महीने में मगफिरत से महरूम रह गया तो उससे बदबख्त बड़ा इंसान कोई है ही नहीं। जहाँ ईसा अला नबीना अलैहि तहियत वसना एक रास्ते से गुजर रहे थे, क्या देखा कि तीन गिरोह बैठे हुए अल्लाह की इबादत कर रहे हैं। पहले गिरोह को देखा कि जो गिरिया भी कर रहा है, रो भी रहे हैं और अल्लाह की इबादत कर रहे हैं। रसूल ने पूछा कि आखिर तुम लोग क्यों गिरिया कर रहे हो, क्यों रो रहे हो और खुदा की इबादत क्यों कर रहे हो? तो पहले गिरोह ने कहा कि हम जहन्नम के खौफ से अल्लाह की इबादत कर रहे हैं। रसूल हजरत ईसा ने फरमाया कि जो भी खुदा के खौफ से गिरिया करता है, खुदा के खौफ से रोता है, खुदा उसके जिस्म को जहन्नम पर हराम करार देता है। पहला गिरोह। दूसरे गिरोह के पास पहुंचे, क्या देखा कि वो भी गिरिया कर रहा है और अल्लाह की इबादत कर रहा है। जहां ईसा ने पूछा तुम लोग क्यों आखिर गिरिए में मुबतला और अल्लाह की इबादत कर रहे हो, तो दूसरे गिरोह ने कहा कि हम शौकन इलल जन्नत, जन्नत की लालच में अल्लाह की इबादत कर रहे हैं और गिरिया कर रहे हैं। जहां ईसा ने कहा यकीनन खुदा तुमको बहिष्ट देगा, जन्नत नसीब करेगा। तीसरे गिरोह के पास जहां ईसा आए, क्या देखा कि ये भी पहले दूसरे गिरोह की तरह गिरिया कर रहा है, रो रहा है और अल्लाह की इबादत कर रहा है। जहां ईसा ने पूछा क्यों गिरिया कर रहे हो, क्यों अल्लाह की इबादत कर रहे हो, उन लोगों ने कहा कि हुब्बल लिल्लाह, न हम जहन्नम के खौफ से न जन्नत की लालच में बच के हम गिरिया कर रहे हैं, अल्लाह की इबादत कर रहे हैं, तो अल्लाह की मोहब्बत में गिरिया कर रहे हैं। जहां ईसा ने फौरन कहा अंतुमुल मुकर्रबून, तुम ही अल्लाह के नजदीक सबसे करीब हो। हालांकि पहला दोरो गिरोह वो भी अल्लाह के नजदीक था, वो भी अल्लाह की इबादत कर रहे थे, लेकिन जहां ईसा ने जिसके लिए फरमाया वो इस तीसरे गिरोह के लिए कि तुम सब अल्लाह के नजदीक सबसे ज्यादा नजदीक हो, तुम मुकर्रबे परवरदिगार हो, तुमसे मकाम, तुमसे बाला मकाम, तुमसे अजीम मकाम किसी और का नहीं हो सकता। क्यों? इसलिए कि तुम अल्लाह को चाहते हो, अल्लाह की मोहब्बत में इबादत कर रहे हो। इसीलिए खुदा फरमाता है कि इब्न आदम उहिब्बुक फअंत अहबिबनी, ऐ फरजंदे आदम, ऐ इंसान, मैं तुमको दोस्त रखता हूँ, चूंकि तुम मेरे बंदे हो लिहाजा तुम भी मुझको दोस्त रखो। ये अजीम मकाम है, जहाँ ये महीना खुदावंद आलम से सुलह मुसालहत का महीना है। इस महीने में इंसान परवरदिगार आलम की बारगाह में अपने गुनाहों की तलाफी करे, अपने गुनाहों की मगफरत करे। तीसरी खसूसियत माह मुबारक रमज़ान की, महीना इंसान को मुनज्जम और बरनामा रेजी करने के लिहाज से एक बेहतरीन महीना है, जहाँ इंसान अपने टाइम को सेट कर सकता है। अगर इंसान अव्वल वक्त इफ्तार करता है, अव्वल वक्त सहर आने पर, सहर जब खत्म होता है सहरी को छोड़ देता है, अव्वल वक्त नमाज के लिए खड़ा हो जाता है, अगर इंसान इसी को अपने महीने का रूल बना ले, तो बाकी महीने इंशाल्लाह उसको 11 महीने मुश्किल पेश नहीं आएगी। क्यों? इसलिए कि माह मुबारक रमज़ान इंसान को मुनज्जम बनाने के लिए, अगर इंसान एक महीना कोशिश कर ले तो बाकी 11 महीने आसानी से गुजार सकता है। इस महीने की चौथी खसूसियत, बहुत जल्दी जल्दी, ये महीना नफ़रतों को दूर करने का महीना है। आपसी इख्तलाफात, आपसी कुदूरत, आपसी रंजिश, आपसी दूसरी चीज़ों को ख़त्म करने का ज़माना है। इस महीने में आपसी नफ़रतों को ख़त्म करें, आपसी इख्तलाफात को ख़त्म करें। इसीलिए छठे इमाम हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि तीन गिरोह ऐसे हैं जिनकी नमाज अल्लाह कबूल नहीं करता। सलासतुन ला युक्बलु सलातुहुम, कौन? नंबर एक, अब्दुन आबिक मिन वाली, ऐसा फरारी गुलाम जो अपना मौला से
दूर हो और मौला को छोड़कर भाग गया हो, यहाँ तक कि वो पलट कर आ जाए और अपना हाथ मौला के हाथ में दे दे, ऐसे इंसान की नमाज कबूल नहीं है। दूसरा मौला ने फरमाया, रजुलुन उम्म कौमिन वहुम लहू कारहून, एक ऐसा इंसान की जो कैसी एक ऐसे मनसब और ऐसी पोस्ट पर हो जिसको लोग नापसंद करते हो, जिसको लोग नहीं चाहते, ऐसे इंसान की भी नमाज कबूल नहीं है। आप गुज़श्ता दौर में या इस दौर में देख लें, जैसे हज्जाज, माविया, मुतवक्किल, ये अफराद थे कि जो हुकूमत करते थे लेकिन पब्लिक और लोग उसको कबूल नहीं करते थे, ऐसे इंसान की भी नमाज कबूल नहीं है। नंबर तीन, इमरातुन ताबत वज़ौजुहा अलैहा साख़त, ऐसी औरत जो इस हाल में सोए कि उसका शौहर उससे नाराज़ हो। अगर इस हाल में ज़िंदगी बसर करती है कि शौहर नाराज़ है तो ऐसी औरत की भी नमाज कबूल नहीं है। आपस में अगर मियाँ बीवी नाराज़ हैं तो उनकी नमाज कबूल नहीं है। आपस में ये मिलना जुलना, ये इज्तिमा, ये मस्जिदों में आना, ये नमाज जुमा, ये इफ्तारी, ये हम लोगों का एक साथ बैठना माह मुबारक रमज़ान में आपसी इख्तलाफात को कम करने का एक ज़रिया है। जहाँ इंसान की नफ़रतें कुदूरतें एक हद तक कम हो सकती हैं। मौलाए मुत्तकियान हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, चूंकि इससे मुर्तबित बात थी लिहाजा एक हदीस, आप फरमाते हैं कि मोमिन वो है कि जिसकी रोजी हलाल हो, यानी जो हलाल तरीके से कमाता हो। यानी अगर इंसान अपने आप को मोमिन कहता है तो बहरहाल उसको सोचना पड़ेगा कि हम जो खा रहे हैं, जो ला रहे हैं, किस तरीके से हम ला रहे हैं। नंबर दो, मौलाए कायनात के फरमान के मुताबिक मोमिन वो है कि जिसका अखलाक मेहरबान हो, जो रऊफ हो, जो दूसरों पर बेहतरीन तरीके से पेश आता हो। नंबर तीन, जिसका दिल कीना कुदूरत आपसी इख्तलाफात से पाक हो। नंबर चार, मोमिन वो है जो अपने माल के ज्यादा हिस्से को अल्लाह की राह में खर्च करे। नंबर पाँच, जो ज्यादा न बोलता हो, यानी बेहुदा बातें न करता हो, मोमिन वो है। नंबर छः, जो लोगों के साथ इंसाफ से पेश आता हो, जो लोगों के साथ नरमी से पेश आता हो, बेहतरीन तरीके से पेश आता, अदालत से पेश आता हो। माह मुबारक रमज़ान, मैंने अर्ज़ किया इस महीने की एक खसूसियत ये भी है कि यह महीना इंसान को विलायत अहले बैत से मुत्तसिल करने का बेहतरीन महीना है। इस महीने में इंसान मासूमीन से, चारदा मासूमीन अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम से बहुत ही ज़्यादा नज़दीक हो सकता है। क्यों? इसलिए कि महीने में बहुत सी मुनासिबतें हैं, शब कद्र है और दीगर मुनासिबतें हैं, जहाँ इंसान महाफिल मजालिस में उनके जिक्र को सुनकर और ज़्यादा अहले बैत से नज़दीक हो सकता है। लिहाजा ये महीना विलायत अहले बैत से इंसान को करीब करने का महीना है, इंसान को विलायत अहले बैत से मुत्तसिल करने का महीना है। शहीद मुतहरी अली रहमा, खुदा रहमत नाजिल करें, उनसे लोगों ने पूछा कि आप अल्लामा तबाताबाई को क्यों चाहते हैं, जिन्होंने तफसीर अलमीज़ान लिखी है, आप इनको क्यों दोष रखते हैं? तो शहीद मुतहरी ने फरमाया कि मैं इनको सिर्फ एक बिना पर, एक चीज़ इनकी मुझको ऐसी है जो किसी में मुझे नहीं दिखी, एक चीज़ के बिना पर मैं इनको ज़्यादा चाहता हूँ। क्या? तो शहीद मुतहरी ने फरमाया कि जब भी ये इफ्तार का वक्त आता था तो ये हरम मासूम कुम में जाते थे, पहले ज़री को बोसा देते थे, उसके बाद इफ्तार करते थे। यानी इफ्तार के ऊपर ज़री मासूमा को चूमने में मुकद्दम करते थे। यानी इंसान अगर अपने आप को अहले बैत से करीब करना चाहता है, वलायत अहले बैत से मुत्तसिल करना चाहता है, तो पहले अहले बैत को याद करे, उसके बाद इफ्तार करे। एक सलवात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। और ये चीज़ें वाकई इसी बुनियाद पर हमारे अंदर पैदा होंगी जब हमारे अंदर मोहब्बत अहले बैत पाई जाए, वरना ये चीज़ें नामुमकिन हैं। और अजीज़ भाई, चूंकि वक्त ख़त्म हो रहा है, आखिरी बात इस सिलसिले की, जो आने वाली रातें हैं अल्हम्दुलिल्लाह
आधे से ज्यादा महीना गुजर गया, अब जो अहम रातें आने वाली हैं जिसे शब कद्र कहा जाता है। शब कद्र हमारी जिंदगी, बल्कि इस महीने की सैयदुल लयाली, रातों के सरदार कहा गया है। जहां इंसान अगर एक अमल करता है तो कहा गया कि हजार रातों से बेहतर है, जिसके बारे में कहा हमारे और आपके आठवें इमाम हजरत इमाम अली इब्ने मुसर रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, जहां बहुत से आमाल हैं शब कद्र के, वहां एक अमल है शब बेदारी, एहया करना, यानी बेदार रहना। आठवें इमाम फरमाते हैं कि जो इंसान शब कद्र को बेदारी करे और तौबा और पशीमानी से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे अल्लाह की बारगाह में, तो अल्लाह उसके गुनाहों को माफ़ कर देता है, चाहे आसमान के सितारों, पहाड़ों की संगीनी और दरिया के पानी के बराबर ही उसके गुनाह क्यों ना हो। ये रात वाकियन कद्र करने वाली रात है, शब कद्र ही वो रात है जिसमें इंसान अपने गुनाहों को परवरदिगार की बारगाह में माफ़ करा सकता है, जो हज़ार रातों से अफजल है। जब पांचवें इमाम से सवाल हुआ कि मौला ये इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर, हमने इस कुरान को शब कद्र में नाजिल किया और शब कद्र हज़ार रातों से अफजल है, इसका क्या मतलब है, क्यों हज़ार रातों से अफजल कहा गया, इसका क्या मतलब था। इमाम ने फरमाया कि इस रात में जो भी अमल इंसान अंजाम देता है, चाहे वो जो भी नेकी हो, खैरात हो, सदका हो, तोआ हो, नमाज हो, तिलावत हो, जो भी इंसान कार्य खैर करता है वो हज़ार रातों से ज़्यादा अंजाम देने से बेहतर है। यानी एक रात का अमल इंसान अपने आप को हज़ार रातों से बेहतर बना सकता है। एक सलावत भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। लिहाजा इसके लिए आमादगी और तैयारी ज़रूरी है, जैसा कि मासूमी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि जब भी वहाँ मासूमी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घरों में शब कद्र आती थी तो उसकी अहमियत के पेश नज़र हदीसों में नकल हुआ है कि हज़रत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा उस शब कद्र की अहमियत की वजह से अपने बच्चों को सुला देती थी दिन में, ताकि दिन में आराम करें और फिर रात में ज़्यादा से ज़्यादा इबादत और कर सकें और बेदार रहें। और यही नहीं बल्कि रात को उनको ग़िज़ा कम देती थी ताकि जिस्मानी और रूहानी एतबार से वो रात को अच्छी तरह बेदार रह सकें। ये दस्तूर मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम है कि जिसकी हमें और आपको बहरहाल रियायत करनी है। बहरहाल मैंने अपने बात को ख़त्म किया, ये शब कद्र जब भी आती है, चाहे 19वीं की रात हो चाहे 21वीं की रात हो, मौला की याद साथ लेकर के आती है। शब कद्र यो याद इलाही है जिसमें मौला की याद से वाबस्ता कर दिया गया है। शब कद्र में इसीलिए बहुत से आमाल हैं, जहाँ ज़्यारत भी है, दुआ भी है, तिलावत भी है और ज़्यारत इमाम हुसैन भी है। इस शब कद्र में बहुत से आमाल हैं और क्यों ना हो, इस्लाम इन्हीं कुर्बानियों का असर है। इस्लाम अगर ज़िंदा है तो इन्हीं कुर्बानियों की वजह से है। इसीलिए कहा गया कि जब भी शब कद्र आए तो करबला का रुख करके आवाज़ दो, अस्सलामु अलैक या अबा अब्दुल्लाह, ऐ जहरा के लाल तुम पर हमारा सलाम हो, ऐ फरजंदे जहरा तुम पर हमारा सलाम हो। क्यों? इसलिए कि आज ये कुरान जो ज़िंदा है तुम्हारी कुर्बानियों की वजह से है। ये आज जो इस्लाम ज़िंदा है, ये आज जो नमाज़ें बाकी हैं, ये जो आज इबादतें हो रही हैं, तुम्हारी कुर्बानियों का असर है। अगर तुम ना होते तो न ये इस्लाम होता, न ये कुरान होता, न ये इस्लाम होता। वरना दुनिया वालों ने तो बहुत पहले कुरान को नोके नैज़ा पर चढ़ा दिया था, लेकिन सर हुसैन ने कटने के बाद भी तिलावत करके बता दिया कि देखो तुम मेरे सर को तन से जुदा कर सकते हो लेकिन हमको कुरान से जुदा नहीं कर सकते। बस अज़ीज़ों मैंने ख़त्म किया। 19वीं माह मुबारक रमज़ान की सुबह थी जहाँ मौला ने, कायनात के अमीर ने जैसे ही अपने सर को सर सजदे खालिक में रखा तो इब्ने मुलजिम की वो मलून की वो तलवार मौला के ज़र पर लगी कि जिसकी वजह से
फिजा में एक मर्तबा कद कुतला अमीरुल मोमिनीन की आवाज गूंजी, ज़ैनब उम्मे कुलसूम तड़प गई, क्या हो गया? अरे अली शहीद हो गए, नबी का भाई मारा गया। एक मर्तबा शहजादी ज़ैनब उम्मे कुलसूम तड़प कर आई, भैया ये क्या मैं सुन रही हूँ, क्या बाबा मारे गए, क्या अली शहीद हो गए? अरे जल्दी से जाइए मस्जिद से बाबा की खबर लेकर के आइए। मैं कहूँगा शहजादी ज़ैनब उम्मे कुलसूम आज भाई घर में मौजूद है, बाप की खबर गिरी के लिए ले भेज दीजिए। अरे उस वक्त क्या होगा जब कल करबला में आवाज गूंजेगी, अला कुतलल हुसैन बे करबला, अला ज़ुबहल हुसैन बे करबला। शहजादी आप किसे भेजिएगा जो मक्तल से भाई की खबर लाए? जब नहीं ज़ैनब आवाज दे, अरे मैं खुद तिल्ले ज़ैनबिया पर जाऊंगी और जाकर देखूंगी और देख कर कहूंगी, ऐ पेसरे साथ मेरा माजा या ज़िबा हो रहा है और तू खड़ा देख रहा। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, रिदन बिकदाइहि व तस्लीमन लिअम्रिह। महबूब तुझ वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का हम सब की इस मुख्तसर सी अज़ा को कबूल फरमा। बारह तुझ वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का इस माह मुबारक रमज़ान में हमारे गुनाहों की मगफरत फरमा, हमारे वालदैन के गुनाहों की मगफरत फरमा, हमारे तमाम अज़ीज़ व अक़ारिब के गुनाहों की मगफरत फरमा। बारह तुझ वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का बाकी जो दिन बचे हैं परवरदिगार हमें इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आमाले सालेह बजा लाने की तौफीक इनायत फरमा। बारह तुम्हें वास्ता चाहदा मासूमिन का आने वाली जो शबें हैं शब कद्र हमें इसे हया करने की और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आमाले सालेह बजा लाने की तौफीक इनायत फरमा। बारह तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का हमारे बच्चों को सेहत व सलामती इनायत फरमा, हमारे जवानों को तरक्की इनायत फरमा, हमारी ख़वातीन को इफ़्फ़त व पाक दामी इनायत फरमा। बारह जो हमें बेरोज़गार हैं उन्हें रोज़गार इनायत फरमा, जो बे औलाद उन्हें औलाद इनायत फरमा, जो साहिब औलाद उन्हें औलाद सालेह इनायत फरमा। बाला तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का जहाँ जहाँ भी शियाने हैदर कर्रार उनकी जान माल इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत फरमा, दुश्मनाने हैदर कर्रार को निस्तो नाबूद फरमा। बाला तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का हमारे आमाल से ज़माने के इमाम के कल्ब को राज़ी फरमा। बारह तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का हमारे आँखों को इस काबिल बना सके कि हम अपने वक्त के इमाम का दीदार कर सकें। बारह तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का इमाम असर के ज़ुहूर में ताजील फरमा और हमें उनके आवान व अंसार में शुमार फरमा। ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم।